फ्रेंड्स, वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल राज ऑफिशियल में आपका स्वागत फ्रेंड। तो देखिए दोस्तों, रेलवे में फिर भर्ती आज निकली है दोस्तों। आज हमारा 16 अक्टूबर है दोस्तों, जो कि आज की नई अपडेट है दोस्तों। देखिए क्या है हमारा न्यूज़पेपर में। देखिए रेलवे भर्ती 2024 रेलवे में 14,000 से ज़्यादा नौकरियां का कल फॉर्म भरने का आखिरी मौका है दोस्तों। देखिए पूरा मैं आपको डिटेल से बताता हूँ कब इसका फॉर्म आखिरी डेट है दोस्तों, और कब इसका एग्ज़ाम है, और कब इसका क्वालिफाई होगा दोस्तों, और कब इसका ट्रेनिंग दिया जाएगा दोस्तों की। देखिए पूरा वीडियो में बताऊंगा, वीडियो में बने रहिएगा लास्ट तक दोस्तों। देखिए पूरा मैं बताता चलता हूँ कि रेलवे भर्ती 2024 रेलवे सरकारी नौकरी का शानदार मौका है दोस्तों भाई। देखिए आरआरबी टेक्नीशियन से दोस्तों भर्ती निकली है दोस्तों हमारी। आरआरबी टेक्नीशियन भर्ती 2024 के लिए कल आवेदन करने का आखिरी मौका है। इसकी भर्ती के लिए 2 लाइन में आपको बताता हूँ दोस्तों। देखिए क्या इसमें आया है। रेलवे भर्ती 2024 रेलवे भर्ती बोर्ड की ओर से निकाली गई टेक्नीशियन के 14,000 से अधिक पदों पर भर्ती के लिए कल आवेदन की आखिरी तारीख है दोस्तों। कल हमारा 17 अक्टूबर है। इसके लिए ऑनलाइन आवेदन ऑफिशियल वेबसाइट जाकर www.rrbiy.gov.in पर जाकर अपना नोटिफिकेशन के अनुसार आवेदन फॉर्म पर करेक्शन 17 अक्टूबर से 21 अक्टूबर तक किया जा सकता है दोस्तों के। चलिए दोस्तों मैं आपको बताता हूँ दोस्तों कि हमारा आरआरबी टेक्नीशियन भर्ती के लिए एप्लीकेशन विंडो 2 अक्टूबर 2024 को दोबारा खोली गई है दोस्तों। आवेदन करने के लिए 16 अक्टूबर तक का समय दिया गया था, जो कि हमारा आज 16 अक्टूबर दोस्तों, आज हमारा आखिरी दिन है। पहले इस भर्ती के लिए आवेदन मार्च अप्रैल में मांगे गए थे, लेकिन उस वक्त कुल रिक्त पदों की संख्या 9,144 थी, लेकिन वैकेंसी बढ़ाकर अभी 14,298 किए जाने के साथ ये एप्लीकेशन विंडो भी दोबारा ओपन किया गया है दोस्तों। देखिए दोस्तों इसके वैकेंसी कौन सी है दोस्तों। देखिए रेलवे भर्ती 2024 रेलवे में जो टेक्नीशियन की वैकेंसी निकली है दोस्तों, टेक्नीशियन ग्रेड फर्स्ट में सिग्नल हमारा कितना वैकेंसी है 1092, और जो टेक्नीशियन ग्रेड थर्ड है दोस्तों इसमें कितनी 8,052 वैकेंसी। और देखिए टेक्नीशियन ग्रेड थर्ड में भी जो कि वर्कशॉप एवं पीवी से है दोस्तों, उसमें 5,154 भर्ती 5,154। अब देखिए इसकी योग्यता क्या है दोस्तों, योग्यता क्या मांगी गई है दोस्तों। देखिए रेलवे भर्ती 2024 टेक्नीशियन भर्ती के लिए जो योग्यता है दोस्तों हमारे, देखिए आरआरबी टेक्नीशियन ग्रेड थर्ड सिग्नल पद के लिए उम्मीदवारों को 10वीं पास होने के साथ आईटीआई भी किया होना चाहिए दोस्तों। जबकि टेक्नीशियन ग्रेड फर्स्ट सिग्नल पद के लिए उम्मीदवारों को इंजीनियरिंग से डिप्लोमा या बीएससी या तो फिजिक्स इलेक्ट्रॉनिक्स आईटीआई किया होना चाहिए दोस्तों। अब देखिए दोस्तों इसको कौन कौन से भर सकते हैं, इनके कितना आयु होना चाहिए, कितना आयु सीमा उम्र होना चाहिए दोस्तों, मैं आपको बताता हूँ। देखिए रेलवे भर्ती 2024 टेक्नीशियन भर्ती के लिए कितनी उम्र इसमें मांगी गई है। देखिए जो टेक्नीशियन ग्रेड फर्स्ट दोस्तों, तो टेक्नीशियन ग्रेड फर्स्ट के लिए सिग्नल पद के लिए जो उम्र सीमा है दोस्तों 18 से 36 साल है। और जो टेक्नीशियन ग्रेड थर्ड दोस्तों इसके सिग्नल पद के लिए उम्र हमारा 18 से 33 साल है। और जो SC ST के जो 5 साल की, OBC नॉन क्रीमिलेयर को 3 साल, एक्स सर्विसमैन को 3 साल से 8 साल, और दिव्यांग उम्मीदवारों को 8 से 15 साल की छूट मिलेगी दोस्तों के। चलिए अब देखिए रेलवे भर्ती 2024 टेक्नीशियन भर्ती के लिए एप्लीकेशन फ़ीस कितना लगेगा दोस्तों। देखिए आरआरबी टेक्नीशियन भर्ती के लिए जो एप्लीकेशन फ़ीस 500 रुपये है दोस्तों, जबकि आरक्षित वर्ग के लिए एप्लीकेशन फ़ीस 250 रुपये है। CBT टेस्ट में बैठने के बाद आरक्षित जो शुल्क आपसे लिया जाएगा वर्ग के उम्मीदवारों को पूरी एप्लीकेशन फ़ीस, और अन्य वर्ग के उम्मीदवारों को 400 रुपये वापस कर दिया जाएगा। आपका ये पैसा दोस्तों जाएगा नहीं, आपका जब आपका CBT एग्ज़ाम होगा दोस्तों इसके बाद आपका पैसा रिटर्न दे दिया जाएगा। ओके तो दोस्तों वीडियो कैसा लगा दोस्तों, मैं आपको इतना ही बताने वाला दोस्तों, क्योंकि आप आज नई वैकेंसी निकली है दोस्तों, नया अपडेट है इसका। तो चलिए दोस्तों वीडियो आपको कैसा लगा, वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक करिएगा, और चैनल में नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब करिएगा, ताकि आगे चल के महत्वपूर्ण वैकेंसी में लाता रहता हूँ दोस्तों। जब आते हैं दोस्तों तो अब तक नोटिफिकेशन पहुँचता रहे दोस्तों। तो चलिए दोस्तों वीडियो एंड करते हैं। जय हिंद, वंदे मातरम।